हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। हमारा खुद का चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इस सर्दी के मौसम, इस ठंड के मौसम में बच्चों को सर्दी होने से कैसे बचा सकते हैं और कुछ घरेलू नुस्खे मैं आप सभी को शेयर करने वाली हूँ। और मैं ये भी बताने वाली हूँ कि किन हालातों में आपको होम रेमेडीज़ बिल्कुल भी ट्राई नहीं करना चाहिए और किन हालातों में आपको होम रेमेडीज़ ट्राई करना चाहिए। तो आज हमारा इस टॉपिक के लेके ही बातचीत होगा। तो चलिए हमारा वीडियो को फटाफट से शुरू कर ही देते हैं। शुरू करने से पहले तो आप सभी को मालूम है, हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपने मेरा पुराने वीडियोस नहीं देखा हो मेरे चैनल पे तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस मैंने बना रखी है, हर एक वीडियोस पे है, मैंने हर एक टॉपिक पे वीडियोस बना रखी है। तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को भी अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर लेके ही जाइएगा, बिना लाइक करे मत जाइएगा। तो ये एक मेरा बड़ा सा रिक्वेस्ट है आप सभी से। तो बस इतना ही, चलिए हमारे वीडियो को फटाफट से शुरू कर ही देते हैं। पहले बता दूंगी कि किन हालातों में आपको होम रेमेडीज़ बिल्कुल भी ट्राई नहीं करना चाहिए। देखिए, अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी, ज़ुकाम हुआ है और आपने कुछ होम रेमेडीज़ भी ट्राई कर दिए, 3 से 4 दिन हो गया फिर भी कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है, उस टाइम में आप बिल्कुल भी वेट मत कीजिएगा या दूसरे या और कुछ होम रेमेडीज़ ट्राई करने बिल्कुल भी मत जाएगा। इमीडिएटली हॉस्पिटल को लेके जाएगा आपके बच्चे को और दिखा लीजिएगा। क्योंकि इस सर्दी के मौसम में सर्दी होता है, इसका रीज़न, इसके पीछे का रीज़न अनेक हो सकता है। इन्फेक्शन हो सकता है, वायरल इन्फेक्शन हो सकता है या कुछ भी अदर रीज़न्स हो सकता है। उसके कारण जो भी आप होम रेमेडीज़ ट्राई कर रहे हैं वो काम नहीं करेगा। तो इससे बेहतर है आप प्लीज़ 2 से 3 दिन तक वेट करिएगा। अगर कम नहीं हो रहा है सर्दी खांसी तो प्लीज़ लेके जाइएगा और दिखा लीजिएगा और चेकअप कर लीजिएगा डॉक्टर से। तो ये एक रीज़न है। अगर बच्ची को ज़्यादा से ज़्यादा छाती में बलगम जमा हो, बहुत तेज़ ब्रीदिंग ले रहे हो या ब्रीदिंग लेने दिक्कत हो रही है बच्ची को, तो उस टाइम भी आप बिल्कुल भी होम रेमेडीज़ ट्राई करने का ज़रूरत ही नहीं है। आप डॉक्टर को दिखाना ही बेहतर होगा। अगर बच्चे को सर्दी के साथ साथ उसको बुखार भी आ रहा है, अगर बुखार आया हुआ है तो चेक ज़रूर कर लीजिएगा थर्मामीटर से। अगर बुखार 100 से लेके 101 तक गया है तो तुरंत हॉस्पिटल को लेके चली जाइएगा आपके बच्चे को। होम रेमेडीज़ को वेट करना बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर सर्दी के साथ बुखार भी है तो ज़रूर चेकअप कर लीजिएगा डॉक्टर के पास। अब मैं बोलती हूँ कुछ होम रेमेडीज़। आप मतलब घर पे ही क्या इलाज कर सकते हैं आपके बच्चे को, या सर्दी होने से पहले भी अगर आपको लग रहा है या कुछ शंका हो रहा है कि बच्चे को कुछ सर्दी होने जैसा है या खांसी होने जैसा है, आप तब भी ये होम रेमेडीज़ ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव रहेगा बच्चों को और सर्दी खांसी होने से भी बचा सकते हैं। तो अगर आप होशियार होके मतलब पेरेंट्स का भी जिम्मेदारी बनता है कि बच्चों को ऑब्जर्वेंट रखना। तो अगर आपको लग रहा है कि बच्चे को ज़रा भी खांसी सर्दी शुरू होने वाला है या शुरू होने जैसा है, तब ये होम रेमेडीज़ चालू कर सकते हैं। तो कुछ होम रेमेडीज़, उसमें पहला है आप बच्चे को खाड़ा बना के दे सकते हैं। खाड़ा में मैं यूजुअली खाड़ा में 1-2 ग्लास पानी डाल देती हूँ। इसका बनाने का विधि बोल रही हूँ मैं। 1-2 ग्लास बड़ा ग्लास का पानी डाल देती हूँ। पानी अच्छे से उबालने के बाद तो उसमें मैं पहले अजवाइन का पत्ता डालती हूँ, उसके बाद 5 से 6 तुलसी का पत्ता डालती हूँ, एक आधा चम्मच से उतना हल्दी और उसमें पेपर डाल दीजिएगा, 4 से 5 पेपर, और जीरा भी डालती हूँ 1 आधा चम्मच, और ज़रा सा गुड़ भी डालती हूँ। और ये जिंजर भी डाल सकते हैं। जिंजर एक छोटा पीस उसमें डालिए और हल्दी अच्छे से डालिए, अच्छा काम करेगा क्योंकि वो उसमें एंटीसेप्टिक का प्रॉपर्टी ज़्यादा रहता है और बहुत अच्छा काम करता है इस सर्दी के टाइम में। तो ये भी डालिएगा और हींग भी डालिएगा। तो इस पानी को आप अच्छे से उबाल कर ये 1/2 कप
मतलब आपने 2 ग्लास डाला है, अच्छे से उबाल के वो 1 से आधा कप हो जाना चाहिए, उतना क्वांटिटी में ही रहना चाहिए। मतलब इतना क्वांटिटी को वो आ जाना चाहिए, अच्छे से उबाल के इतना क्वांटिटी में वो आ जाना चाहिए। मतलब वो अच्छे से उबाल के उसका जो भी हर हर्ब्स का, ये पूरा हर्ब्स का जितना भी प्रॉपर्टीज़ रहता है उसमें, वो पूरा अच्छे से उबाल के बाहर निकल के आएगा। तो पानी में मिक्स होके वो एक अच्छा सा कोल्ड या कॉफ़ का सिरप रेडी होगा। तो ये खाड़ा अब ज़रूर आपके बच्चों को बना के एटलीस्ट एक अल्टरनेटिव दिन पिला दीजिएगा। सर्दी या खांसी होने का बिल्कुल भी नाम नहीं रहेगा। तो ये एक रेमेडी हुआ। ये मैं मेरे बच्चे को तो मैं हर टाइम फॉलो करती हूँ। जब भी मेरे को डाउट लगता है कि मेरे बच्चे को सर्दी या खांसी होने वाला है, खासकर मेरे बेटे को, उन्हें स्कूल को जाके आता है ये सर्दी और मौसम के सीज़न में, पहले हमारे घर में तो उसको ही पहला आता है सर्दी खांसी। तो वो होने से पहले आजकल मैं ऐसे ही रेमेडीज़ फॉलो कुछ होम रेमेडीज फॉलो करने से जो भी उसे ये कोल्ड और कफ का प्रॉब्लम हो जाता है, और या हम हफ्ते भर उसे जो भी सिरप डालते थे वो पूरा बंद कर दिए हमने, क्योंकि उसे सर्दी या खांसी ज़्यादा होने से पहले ये सभी होम रेमेडीज ट्राई करते हैं, उसका जो भी है ख़त्म हो ही जाता है। तो ये बना के दीजिएगा। और मैं बोलती हूँ हर रोज़ 2 टाइम, सुबह और शाम में बच्चों को हल्दी का दूध पिला दीजिएगा। हल्दी ज़रूर मिक्स करिएगा उसके दूध में। अगर वो बोर्नवीटा लेता है, हॉर्लिक्स लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसमें ही आप एक चिटकी से ज़्यादा ही डालिए, क्योंकि हल्दी तो वैसे ही है एंटीसेप्टिक, हर्बल माना जाता है, तो आप आराम से डाल सकते हैं। तो हल्दी वाला दूध आपके बच्चे को पिलाया करिएगा, रोज़ पिलाएगा करिएगा, और आदत भी बना दीजिएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छा काम करते हैं। नाक की कोल्ड और कफ को कम करने का खाली यही काम नहीं है, मतलब वो बहुत ज़्यादा काम कर देता है बच्चों का शरीर में या हमारे भी शरीर में। तो मैं भी शुरू कर दी हूँ हल्दी का दूध में रोज़ रात को पी के सोती हूँ। तो आपके बच्चों को भी यही आदत कर दीजिएगा। मैं भी अभी मेरे 2 बच्चों को भी हल्दी का दूध देना शुरू कर ही दी हूँ, और इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा फ़र्क दिखने लगेगा। उनको ज़्यादा से ज़्यादा ये सर्दी खांसी होने का चांसेस बिल्कुल भी कम हो जाएगा। मतलब नहीं होगा नहीं बोल रही हूँ, कम हो जाएगा। तो फ़र्क दिखने लग जाएगा जब आप ये हल्दी का दूध शुरू करेंगे। तो ये एक रेमेडी हुआ। और तीसरा आके, अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हो रहा है, आप बच्चे को स्टीम दे सकते हैं। स्टीम कैसे देंगे आप? अगर बच्चा स्टीम तो आप 4 महीने का बच्चे को भी स्टीम दे सकते हैं, या 2 महीने का बच्चे को भी स्टीम दे सकते हैं। लेकिन अगर बच्चा 1 महीने से 6 महीने का अंदर है, बहुत होशियार से स्टीम देना पड़ेगा। स्टीम आपको एक वॉशरूम में आप गीज़र डाल दीजिएगा, गीज़र ऑन करके उसमें गर्म पानी, नल ऑन कर दीजिएगा, पूरा गर्म पानी आने जैसा नल ऑन कर दीजिएगा, और जितना भी पानी वो जाता रहेगा उस पे से भाप आएगा, यानी कि स्टीम आएगा। अब बच्चे को बाथरूम के अंदर लेके बैठ जाइएगा एटलीस्ट 15 to 20 मिनट्स। ये बहुत असर करेगा बच्चों का। उनकी ब्रीथिंग जो उनको दिक्कत होती रहती है वो उनको बहुत आराम पहुंचाएगी, और जो भी रनिंग नोज होता रहेगा उनको, उससे भी उनको परेशानी से मुक्ति मिलेगा, और बच्चे आराम से सो पाएंगे। तो अगर आप ये काम 2 टाइम करेंगे दिन में काफ़ी है। सुबह एक टाइम कर दीजिएगा उठने के बाद, और रात में सोने से पहले कर दीजिएगा, बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको ये गीज़र का आइडिया अच्छा नहीं लगा, या करने होता नहीं है, या कुछ भी प्रॉब्लम्स हो, आप अल्टरनेट भी कर सकते हैं। खाली एक तसले में एक बड़ा तसला लीजिएगा, उसमें अच्छे से पानी डाल के अच्छे से उबाल दीजिएगा। उबाल के जब बच्चा सो रहा होता है तब ये उबाले हुआ पानी का स्टीम, जो भाप निकलता रहता है, वो स्टीम आप दे सकते हैं बच्चे के नज़दीक रख के। लेकिन बहुत होशियारी से आपको संभल के ये स्टीम देना पड़ेगा। जब बच्चे सोया रहता है तब देना पड़ेगा। अदरवाइज़ अगर ये भी नहीं होता है करने, आपको मार्केट पे बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ में मिल जाता है, स्टीमर्स मिल जाता है, तो वो लगा ले सकते हैं आपके घर में। मैं तो एक स्टीमर ला के ही रख ली हूँ हमारे घर में। सर्दी के मौसम में
बच्चों को ही नहीं, हमारे बड़ों को भी ज़रूरत पड़ जाता है। तो स्टीमर ला के रख लीजिएगा, वो काम चल जाएगा, आराम से चल जाएगा। एक स्विच डाल दो और स्टीम आता रहेगा और बच्चे के बेडरूम में रख डालो, काफ़ी है। बच्चे को जो भी सोर थ्रोट रहेगा वो भी क्लियर हो जाएगा, जो भी बलगम जमा हुआ उससे खांसी आता रहता है वो प्रॉब्लम भी क्लियर हो जाएगा। तो एक देखिए, अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा वेपोरब्स आ गए हैं। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, ज़रूर जाके चेकआउट कर लीजिएगा। पहले का वीडियो में मैंने विक्स वेपोरब मैंने आपके बताई थी, आपसे शेयर करी थी उसके एक्सपीरियंस। लेकिन इस बार मैंने मामा अर्थ का वेपोरब मंगाई थी, बहुत ही अच्छा है, बहुत असर करता है बच्चों के लिए। वो 3 महीने से बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने उसके ऊपर अभी वीडियो बनाना है, बनाई नहीं है, बना के ज़रूर शेयर करूँगी। मामा अर्थ का वेपोर अब बहुत ही अच्छा है, उसमें यूकलिप्टस ऑयल का बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद का कंटेंट है उसमें। तो आप वो लगा सकते हैं। और जब भी जब बच्चा सो गया रहता है रात में, अच्छे से उसके छाती में, पीठ के पीछे, ये फोरहेड में, नाक पे और पाम्स में भी लगा दीजिएगा और पैर के हथेली में भी लगा दीजिएगा। पैर पे अच्छे से मसाज कर दीजिएगा और उससे भी अच्छा नींद आएगा बच्चे को। वो बहुत हार्ड स्मेल भी नहीं रहता है और हार्ड भी नहीं रहता है, मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल जो आता है अगर दूसरे वेपरब्स आप कंपेयर करेंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं है। बहुत अच्छा यूकलिप्टस का अच्छा असर करेगा बच्चों को। इससे क्या होगा, अगर बच्चे का बहुत ज़्यादा छाती में बलगम का प्रॉब्लम जो होता रहता है बच्चे को, वो भी पिघलने में मदद करता है ये मामा अर्थ का वेपरब। तो मैंने इसे ऑलरेडी यूज़ किया है, तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। आप विक्स भी ला सकते हैं या मामा अर्थ का वेपरब भी ला ले सकते हैं। विक्स एंड मामा अर्थ का भी दोनों भी अच्छा ही काम कर ही देता है, तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। और दूसरा है, जब भी बच्चे को सर्दी खांसी होता है, एक मेडिसिन तो पक्का आपके घर में रखना ही चाहिए, वो है तो नेसल ड्रॉप्स आपके घर में रखना ही चाहिए। क्योंकि अगर छोटा बच्चा है, लाइक 1 महीने से 6 महीने के अंदर का बच्चे को अगर सर्दी खांसी हुआ है तो उनको बहुत दिक्कत होती रहती है, क्योंकि वो ब्रेस्ट फीड पे रहते हैं और उसके अलावा कुछ भी देने भी होता नहीं है। लाइक ऊपर का दूध दे रहे तो भी वो निप्पल से ही पिएगा। जब पीने उसे दिक्कत हो रही है, उसकी वजह से वो दूध नहीं पिएगा, क्योंकि उसका नेसल ये जो पैसेज रहता है वो ब्लॉक हो गया रहता है, उसे सांस लेने में बहुत दिक्कत होता रहता है। तो इसके रीज़न से बच्चे खाते पीते नहीं है, खासकर इस सर्दी और खांसी के टाइम में। तो ये नेसल ड्रॉप क्या करता है, ये खाली एक मिनरल वाटर और इसमें ज़रा सा नमक मिलाया हुआ पानी रहता है। ये प्लेन मिनरल वाटर विथ सॉल्ट मिक्स्ड वाटर रहता है। और अगर आप नाक में एक एक ड्रॉप डालेंगे एवरी 2 आवर्स, या जब भी आप पिला रहे हो या फीड करा रहे हो उससे पहले आप इसे नेसल ड्रॉप्स को नाक में डालना ही चाहिए। अगर डालेंगे, जो भी बलगम जम गया रहता है या सोर थ्रोट रहता है या ब्लॉक नोज रहता है, वो सब भी निकल के बाहर आ जाएगा। आप क्लीन करके उसके बाद आप फीड कराने लगाइएगा आपके बच्चे को, इससे बहुत आराम मिलेगा और बच्चे भी आराम से पी पाएगा। अगर बच्चा 6 महीने के ऊपर है, आराम से आप 2-2 ड्रॉप्स डाल सकते हैं नाक में और उसके बाद आप खिलाने की कोशिश कीजिएगा। और इस टाइम में खासकर खिलाने पिलाने में ना आप ज़रा सा लूक वार्म या ज़रा गरम सा कुछ पीने दीजिएगा, या सूप करके दीजिएगा, या खिचड़ी बना के दीजिएगा, या सूजी का कुछ हलवा के टाइप में कुछ उस पीने जैसे रहना है बच्चे को, आराम से पीने जैसा। क्योंकि इस टाइम में ना बच्चे खाने को पसंद करते हैं, उन्हों भी हिचकिचाते रहते हैं, मतलब उनको इरिटेट होता रहता है। तो इसके वजह से ज़रा गरम गरम चीज़ें देते रहिए। ज़रा सा दूध हुआ, हल्दी का दूध हुआ, खिचड़ी का हुआ, ऐसा कुछ सूप बना के दीजिएगा, या पानी भी ज़रा लूकवार्म करके ही दे दीजिएगा, बच्चे को ज़रा आराम पहुँचाएगा। और दूसरा होम रेमेडी होगा, आपको
अगर बच्चा बहुत छोटा है, मान लीजिएगा बच्चा 1 साल का ही है, या बच्चा 1 महीने से 1 साल का या 2 साल का है, अगर बच्चा ब्रेस्ट फीड में है, उसे लगातार फीड करते रहिएगा। जितना भी बच्चा डिमांड करेगा उससे ज़्यादा ही आप ट्राई कीजिएगा कि ब्रेस्ट फीड कराएं आप, क्योंकि अगर सर्दी और खांसी के टाइम में बच्चे पहले से ठीक से पीते खाते नहीं है, उनको नींद भी अच्छा सा नहीं होगा, पूरा नहीं हो पाएगा। इसकी वजह से बच्चे बहुत चिड़चिड़ हो जाता है। तो इस टाइम में क्या हो जाता है, बच्चे को डिहाइड्रेशन होने का प्रॉब्लम बहुत हो जाता है। तो क्योंकि वो ठंड का मौसम होने की वजह से बच्चे बहुत पेशाब भी करते रहते हैं, उनके बॉडी में जो वाटर लेवल्स होते हैं वो कम होता जाता रहता है। तो इसलिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है आप उसका हाइड्रेशन लेवल बना कर रखें। तो बार बार आप बच्चे जितना भी डिमांड करते हैं बार बार आप फीड कराते ही रहिएगा। अगर बच्चा कुछ खा रहा पी रहा नहीं है, अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हो या फॉर्मूला मिल दे रहे हो, वो आप उनका जो भी नॉर्मल फीड्स रहता है उससे ज़्यादा इंक्रीज़ कर दीजिएगा आप, खासकर इस टाइम में। तो बहुत अच्छा है अगर हाइड्रेशन लेवल्स बरकरार रहता है, तो बच्चे के लिए भी अच्छा है और उसका सेहत भी अच्छा रहेगा। तो ब्रेस्ट फीड आराम से करते रहेगा। और नेक्स्ट आता है, देखिए अब मैं क्या करती थी, मैं काढ़ा भी बना के देती थी और अल्टरनेटिवली दूसरा होम रेमेडी भी ट्राई करती थी। रोज़ सुबह जब भी खांसी हो जाता था मेरे बेटे को, मैं क्या करती हूँ, इमीडिएटली उसका खाली पेट में 1 चम्मच हनी लेकर उसमें एक आधा से आधा चिटकी उतना पेपर मिक्स कर देती हूँ और उसमें हल्दी मिक्स करके ये जायफल का पाउडर जो रहता है, जायफल अगर आपने नहीं सुना है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, नेट पे आपको ज़रूर मिल जाएगा। एक हर्ब है, एक सीड जैसा आता है, एक आलमंड शेप में रहता है, राउंड वॉलनट की तरह रहता है, सॉरी, वो जायफल होता है। उसका पाउडर भी मैं बना के रखे रहती हूँ। तो उसका पाउडर एक छिटकी जितना पाउडर हनी में मिक्स कर देती हूँ। तो हनी, पेपर, हल्दी और जायफल का पाउडर, तो ये सारे चीज़ें मिक्स करके उसे ऐसे खिला देती हूँ, मतलब चटा देती हूँ। चटा के फिर उसके बाद एक हल्का गरम सा हल्दी दूध पिला देती हूँ। बस बच्चा ज़रा सा आराम फील करेगा, थ्रोट में भी जो भी सोरनेस रहेगा वो भी कम होएगा, हिचकिच भी कम हो जाएगा। तो ये भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्टरनेट डेज आप इसे दे सकते हो, नॉर्मली भी पिला सकते हो, मतलब चटा सकते हो, क्योंकि हनी तो हर बच्चे को पसंद है ही। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं, ये भी एक बेस्ट होम रेमेडी माना जाता है, मतलब मेरे को तो बेस्ट रेमेडी लगता है। काढ़ा भी और ये हनी का जो भी रेमेडी मैं फॉलो करती हूँ, बट मेरे बेटे को बहुत जल्दी असर करता है ये, तो ये भी आप कर सकते हैं। और दूसरा होम रेमेडी है, आप मस्टर्ड सीड का तेल जो है, मस्टर्ड सीड का तेल में आप एक मस्टर्ड सीड का ऑयल तेल में अच्छे से बॉईल कर लीजिएगा। बॉईल करके उसमें ज़रा सा अजवाइन डाल दीजिएगा, एक आधा चम्मच से अजवाइन डाल दीजिएगा। अच्छे से वो तेल को उबाल दीजिएगा। उबालने के बाद जब ये गार्लिक, ये लहसुन जब लाइट ब्राउन में टर्न होगा, लाइट ब्राउन होने तक उसे अच्छे से बॉईल भी ज़्यादा मतलब हाई फ्लेम्स में मत रखिएगा, नॉर्मल फ्लेम में ही उसे अच्छे से उबाल कर जब लहसुन लाइट ब्राउन टर्न हो जाएगा तब स्टोव ऑफ कर दीजिएगा। इस तेल को आप अच्छे से ठंडा करके, मतलब कूल करके उसे स्ट्रेन करके रख लीजिएगा। सोने से पहले बच्चे को अच्छे से मसाज कर दीजिएगा, छाती पे, पीछे, पैर के नीचे, हथेली पे भी अच्छे से मसाज करके अच्छे से ढक के उसे सुला दीजिएगा। तो ये भी एक अच्छा सा होम रेमेडी है, ये भी आप इन हैंड रख ले सकते हैं। या अगर आप बच्चे को आप रोज़ मसाज करके नहला रहे हैं तो ये भी आप मसाज करके नहला सकते हैं। इससे बच्चे को आंग में गर्माहट पैदा करता है मस्टर्ड सीड ऑयल, और लहसुन और अजवाइन भी यही इनका सेम प्रॉपर्टीज़ है। तो बच्चे को गर्माहट पहुंचाने से बलगम का प्रॉब्लम भी घट जाएगा और अनीमिया जैसा प्रॉब्लम्स भी इससे घटने का चांसेस है। तो ये मस्टर्ड सीड का भी आप आराम से फॉलो कर सकते हैं।
मेरे बेटी को भी अभी भी मसाज करके ही नहलाता है, तो हम यही मस्टर्ड, मतलब ये ठंड के मौसम में मस्टर्ड सीड ऑयल यूज़ करते हैं, मतलब एवरी अल्टरनेट डेज या 2 दिन को एक बार ऐसा इससे ये तेल से मसाज करके हम नहलाते हैं। तो ये भी एक अच्छा सा होम रेमेडी है, आप ये भी फॉलो कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखी है, आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। एक टिप देना चाहती हूँ, देखिए अगर बच्चा बहुत ही छोटा है, 1 महीने से 6 महीने से छोटा या 1 साल का बच्चा है, जब भी सर्दी खांसी होता है, आप बच्चे को जब भी सुलाते हैं, बच्ची का हेड जो है ज़रा हाइट रख के सुलाइएगा, मतलब इसका पिल्लो उसका हाइट आना चाहिए, ताकि बच्चे का सिर हाइट में रहे। मतलब अगर हाइट में रहेगा, जो भी उसका ब्लॉकेज का प्रॉब्लम होगा या बलगम का जो भी प्रॉब्लम होता रहेगा, वो ऐसे पोजीशन में रहेगा, तो जो भी कोल्ड का, सर्दी का, उससे जो भी ब्लॉकेज का प्रॉब्लम हो रहा है वो हल्का सा नीचे चला जाएगा, पेट से जाके वो बाहर भी आने का चांसेस रहता है। तो इस सर्दी के टाइम में, मतलब अगर बच्चे को सर्दी खांसी हुआ है, आप बच्चे को हेड ना ज़रा हाइट में रख के सुलाना ट्राई कीजिएगा। एक्चुअली इसी पोजीशन में बच्चे को सुलाना सही तरीका है। सर्दी हुआ है ना हुआ है, आपको यही पोजीशन में सुलाना बेहतर माना जाता है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और आपको मेरी रेमेडीज़ भी अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। अगर नहीं समझ में आया या कुछ डाउट्स रह गया है आपके दिमाग में, तो ज़रूर कमेंट सेशन में कमेंट करके मेरे को ज़रूर बता दीजिएगा। मैं ज़रूर ट्राई करूँगी उन आपके क्वेश्चंस को रिप्लाई कर पाऊँ, और कर दूँगी भी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपको मैं अगले टाइम मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में विथ इंटरेस्टिंग टॉपिक। अंटिल देन टेक केयर, गुड बाय।